हेलो नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का स्वागत है रॉयल फ्रीक की एक नई वीडियो में। आज की इस वीडियो का टाइटल रहने वाला है कि हम अपनी जो चेन है उसको क्लीन कर रहे हैं। तो चेन में क्लीनिंग और ल्यूब्रिकेशन किस चीज़ से कर रहे हैं वो है कंगारू के ये दो प्रोडक्ट्स, ये चेन क्लीनर है और ये जो है चेन ल्यूब्रिकेंट है। तो इन दोनों प्रोडक्ट का आज हम यूज़ कर रहे हैं और साथ ही साथ जो इसके साथ ब्रश आता है उसका यूज़ कर रहे हैं। तो ये जो कॉम्बिनेशन पैक आता है वो आप लोग को लगभग 600-650 रुपये में अवेलेबल हो जाएगा। इन तीनों ही प्रोडक्ट्स की लिंक आप लोगों को नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। और इन प्रोडक्ट का जो रिव्यू है कुछ दिनों के बाद मैं आप लोगों को बता दूंगा किस तरीके से काम करते हैं, आपको ये प्रोडक्ट लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए। तो चलिए हम इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो जैसे कि आप लोग देख सकते हैं चेन कितनी ज़्यादा गंदी हो चुकी है, चेन में कीचड़ लगी हुई है, मिट्टी लगी हुई है और चेन कहीं कहीं से जो है रस्टिंग भी पकड़ रही है, जंग लग रही है चेन में। तो ये अधिकतर आप लोगों को मानसून के मौसम में ही देखने के लिए मिलेगा। एंड इसी वजह से हम जो अपनी चेन का ल्यूब्रिकेशन और क्लीनिंग कर रहे हैं, तो कभी कभार आप लोगों को अपनी चेन में से आवाज़ भी सुनाई देती है, कहीं पर अटकने की, कहीं पर टच होने की। तो वो आवाज़ भी इसी वजह से आती है, चेन क्लीन ना होने की वजह से। तो इसके लिए आप लोगों को एक गंदा कपड़ा और एक ये ब्रश का यूज़ करना पड़ेगा चेन साफ़ करने के लिए। चेन को आप पहले एक गंदे कपड़े से कुछ इस तरीके से साफ़ कर लिए, जितनी भी उसमें धूल मिट्टी लगी होगी सभी अपने आप इस कपड़े में इकट्ठा हो जाएगी। और बाइक को चालू करके बिल्कुल भी चेन को साफ़ ना करें, हो सकता है एक आध बार आपका हाथ कट जाए, तो वो रिस्क बिल्कुल भी ना लें। बाइक बंद करके ही अपनी चेन को साफ़ करें। एंड यहाँ पे आप लोगों को एक मार्क देखने को मिलता है, वो मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। यहाँ पे आप लोगों को ये जो मार्क मिलता है, इधर से आप लोग समझ सकते हैं कि चेन कहाँ पे शुरू करी थी और कहाँ पे ख़त्म कर दी है साफ़ करना। तो अब जो है हम अपने इस ब्रश का यूज़ कर रहे हैं। इस ब्रश को यूज़ करते समय आप लोगों को अपनी बाइक का इग्निशन ऑन करना पड़ेगा और फर्स्ट गियर पे आप लोगों को बाइक की चेन घुमानी पड़ेगी, थोड़ा सा थ्रॉटल देना पड़ेगा, क्योंकि ब्रश को जो है काफ़ी ज़्यादा टाइट यूज़ करना पड़ता है। अगर आप इसको ढीला यूज़ करेंगे तो चेन की जो क्लीनिंग है वो अच्छे से नहीं हो पाएगी। इसीलिए बाइक को चालू करेंगे और उसको जब उससे साफ़ करेंगे तो ज़्यादा बढ़िया रहेगा। दो लोगों की आप लोगों को इसमें ज़रूरत पड़ेगी, एक जो है बाइक के थ्रॉटल देगा और दूसरा पर्सन जो है ब्रश को पकड़ लेगा, तो अच्छे से सफाई हो जाएगी। ब्रश के पीछे की तरफ से भी आप अपनी चेन को साफ़ कर सकते हैं। यहाँ पे जो बीच में बेयरिंग्स रहती हैं वो अपने आप साफ़ हो जाएंगी पीछे की तरफ से। तो अभी जो है मैं चेन क्लीनर का यूज़ कर रहा हूँ अपनी चेन को साफ़ करने के लिए। पहले आप अपनी चेन को ब्रश से साफ़ कर लीजिए जब चेन ड्राई रहती है। इसके बाद एक बार चेन क्लीनर लगाने के बाद ब्रश से साफ़ कर लीजिएगा, तो इससे जितनी भी गंदगी रहती है आपकी चेन में वो पूरी तरीके से आराम से बाहर आ जाएगी। तो चेन क्लीनर का मेन यूज़ इसी तरीके से किया जाता है और चेन के दोनों तीनों तरफ जो है अच्छे से आप इसको स्प्रे कर दें, अपने आप जो है अपना पूरा काम कर देगा। मैंने चेन क्लीनिंग की प्रोसेस पूरी कर दी है। अब मैं आप लोगों को चेन ल्यूब लगा के दिखा देता हूँ। तो ये है कंगारू का चेन ल्यूब। अब इसको मैं आप लोगों को लगा दिखा देता हूँ किस तरीके से लगाना है। इसकी प्रोसेस थोड़ी सी अलग होती है। चेन ल्यूब लगाने का तरीका ये रहता है कि जो बीच में आपको बेयरिंग्स दी जाती हैं, केवल आप उस पर इसको स्प्रे करें, अगल बगल लगाने की कोई ज़रूरत नहीं रहती है। चेन जो ल्यूब्रिकेंट है वो बीच में ही स्प्रेड होना चाहिए और कहीं पर ज़रूरत नहीं पड़ती है। 1 week later. तो अभी जो है आप लोगों को जगह थोड़ी सी बदली सी लग रही होगी, क्योंकि वहाँ पर जो है मैं अपनी वीडियो का एंड शूट नहीं कर पाया था। तो वो वीडियो बनाए हुए लगभग मेरे को 7 से 8 दिन हो चुके हैं। तो इसी वीडियो में आप लोगों को इसका एक रिव्यू भी देता हूँ इस प्रोडक्ट का। तो सबसे पहले मैं आप लोगों से बता देता हूँ जो इसकी कॉस्टिंग है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। 500 ml की दो आप लोगों को बॉटल देखने की मिलती है, एक क्लीनिंग बॉटल देखने की मिलता है और एक आप लोग ल्यूब्रिकेंट देखने की मिलता है। और 500 ml की दो बॉटल देखने मिलती है। इसके कंपैरिजन में अगर आप कोई और बॉटल्स को देखते हैं, मतलब कोई और कंपनी की क्लीनिंग किट को देखते हैं या ल्यूब्रिकेंट किट को देखते हैं, तो उसमें आप लोगों को इतना ज़्यादा प्रॉफिट नहीं हो पाता। उधर पर आप लोगों को 250 ml की या फिर 185 ml की जो है बॉटल देखने के लिए मिलती है। मैं मॉडल या फिर रॉयल एनफील्ड की बात कर रहा हूँ। कंगारू में आप लोगों को 500 ml की दो बॉटल देखने के लिए मिल जाती हैं और इसकी जो कॉस्टिंग पड़ती है वो आप लोगों को लगभग मैंने ली थी 650 रुपीज़ की। लिंक आप लोगों को नीचे डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल हो जाएगी। तो 650 में आप लोगों को क्लीनर मिलता है, ल्यूब्रिकेंट मिलता है और एक साफ़ करने के लिए ब्रश मिल जाता है। अब अगर मैं इसकी रिव्यू की बात करूं, मतलब प्रोडक्ट की क्वालिटी किस तरीके, तो प्रोडक्ट काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। जो इसका ल्यूब्रिकेंट है वो बहुत ही अच्छी तरीके से काम करता है। केवल इसमें एक प्रॉब्लम आप लोगों को फेस करने के लिए मिलती है, जो कि इस पर आप लोगों को जो डस्ट रहती है, जो धूल रहती है, वो काफ़ी आसानी से चिपक जाती है। तो वो एक केवल आप लोगों को एक दिक्कत समझ में आएगी। बाकी मेरे को और इस ल्यूब्रिकेंट में कोई भी प्रॉब्लम फेस करने के लिए नहीं मिली है। और आपकी जो चेन अटकने की आवाज़ आती है वो केवल इसी वजह से आती है कि जो आप लोगों की चेन अच्छी तरीके से साफ़ नहीं हुई रहती है।
जब ये प्रॉब्लम मेरे को आ रही थी तो मैं रॉयल एनफील्ड के सर्विस सेंटर में गया था। मैंने उनसे बोला था कि हो सकता है ये वाली जो चेन है थोड़ी सी लूज़ हो या फिर टाइट हो, इस वजह से जो है आवाज़ आ रही हो। लेकिन उन्होंने मेरे को यही बोला था कि आप अपनी चेन को ल्यूब करवा लीजिए। वहाँ पर कॉस्टिंग वो मेरे को 120 रुपये के आसपास की बता रहे थे। तो मैंने फिर अपने खुद से ही इस प्रोडक्ट को ऑर्डर करने के बाद मैंने सोचा था कि खुद ही DIY करके देखते हैं किस तरीके से जो है मेरे को रिज़ल्ट मिलते हैं। तो रिज़ल्ट काफ़ी ज़्यादा अच्छे मिले हैं। अब चेन में से कोई भी आवाज़ नहीं आ रही है। अधिकतर ये आवाज़ आप लोगों को मानसून के मौसम में ही देखने को मिलेगी, गर्मियों में ठंडियों में आप लोगों को देखने के लिए नहीं मिलेगी, सुनने के लिए नहीं मिलेगी ये वाली आवाज़। तो चेन ल्यूब करने से काफ़ी ज़्यादा आसानी हो जाती है आप लोगों को बाइक को चलाने में, और कोई किसी भी प्रकार की डिस्टरबेंस आप लोगों को नॉइज़ देखने के लिए नहीं मिलती है। तो कभी भी आप लोगों को आपकी चेन में से ऐसी कोई आवाज़ आए तो आप अपनी चेन को ल्यूब कर लीजिएगा। और कंगारू के जो प्रोडक्ट्स हैं मेरे को काफ़ी ज़्यादा अच्छे लगे हैं। भले ही चाहे मैं पहली बार इन प्रोडक्ट को यूज़ कर रहा हूँ, लेकिन जो इनकी क्वालिटी है और जो ये लोग अपना प्रोडक्ट को जिस प्राइस पर सेल कर रहे हैं और जो क्वांटिटी प्रोवाइड कर रहे हैं वो और कोई भी इस प्राइस रेंज पर नहीं दे पा रहा है। अभी मैंने कंगारू को ही यूज़ किया है, मॉर्टल और रॉयल एनफील्ड के जो ल्यूब्रिकेंट्स आते हैं उनको यूज़ नहीं किया, लेकिन तब भी मैं कह सकता हूँ कि इनका जो प्रोडक्ट है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा देखने के लिए मिला है। तो धन्यवाद दोस्तों मेरी इस छोटी सी वीडियो को देखने के लिए। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा और नीचे कमेंट करिएगा कि आप लोगों को और आगे आने वाली वीडियोस में क्या देखना है। कोई भी क्वेश्चंस हो, क्वेरीज हो, आप लोगों को किसी भी मतलब मेरी बाइक से रिलेटेड कोई भी वीडियोस चाहिए हो तो नीचे कमेंट सेक्शन में प्लीज़ कमेंट कीजिएगा। थैंक यू वेरी मच।